मोटरसाइकिल का हॉर्न तो आपने हजारों बार बजाया होगा, लेकिन क्या कभी सोचा है कि अगर यही हॉर्न पानी के अंदर बजाया जाए तो क्या होगा? आज की इस मजेदार और क्रेजी एक्सपेरिमेंट वाली वीडियो में हम यही टेस्ट करने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा जरूर देखना, क्योंकि अंत में कुछ ऐसा होगा जो आपने कभी नहीं देखा होगा। और हाँ, अगर आप पहली बार हमारे क्रेजी हैकर पीके यूट्यूब चैनल पर आए हैं तो नीचे वाला सब्सक्राइब बटन दबा देना और घंटी भी बजा दो, ताकि अगली बार कोई भी क्रेजी वीडियो मिस न हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का धमाकेदार एक्सपेरिमेंट।